Hello everyone, welcome to Super Education City. Today in Super Education City, I am going to teach class 11th. And class 11th, be prepared because today here is your chemistry test first. So let's get started. This is your test first and I will also conduct your test second. So in test first, there is your 5 questions. In test second, there will be your more 5 questions. So your question first is, explain about the baking powder. आप सबको baking powder के बारे में बताना है. You don't need to tell about the baking soda. The question is saying you to explain about only baking powder. Baking powder and baking soda is different. So pause the video to note your answer. And students, be remember that your answer will not be same as me. But some points of your answer will be match with me. It's necessary. So I hope you all written your answer. Now your answer is, it is a mixture. ये एक mixture है which contains baking soda and an edible acid. So ये एक mixture है जो baking soda और edible acid को contain करता है. इसका मतलब ये baking soda और edible acid का mixture है. So अगर हम इसको chemical equation में लिखना चाहें तो हम लिख सकते हैं baking soda plus an edible acid will give you an baking powder. So ये वाली जो ये दो lines हैं, maybe they are will be match with they are same of you and me. Because it is basic. Now I also give an example here to prove my note down. So students, see here, when an edible acid like tartaric acid, be remember that tartaric acid is your edible acid. When tartaric acid is added to baking soda, then it forms baking powder. Okay, then we get baking powder. Now here is also one note I written. Baking powder is used. Where it is used? It is used in food items to make them spongy. Student, please remember that yeast is used in food items to make them fluffy, but baking powder is used to make food spongy. So it's an important point. Note it down. Now your question 2 is, identify compound A and explain it. You have to be identify compound A and explain it. You can also identify compound, I mean only compound, okay? So pause the video to note the answer. Maybe it will be some same. So students, for your kind information, मैं आपको बता दूँ, अगर आपको class 11th की videos चाहिए, तो आप मेरे channel पे जाके class 11th playlist पे जाइएगा. Motivational videos चाहिए, motivational videos पे जाके motivational video की playlist पे जाइएगा. से आपको class 11th की chemistry की चाहिए, तो class 11th chemistry प्लेलिस्ट अगर आपको मिल जाएगी. बायोलॉजी की चाहिए क्लास 11th बायोलॉजी. सो मैं प्लेलिस्ट बना के रखती हूँ क्योंकि मैं बहुत सारा क्लासेस को पढ़ाती हूँ, तो आपको वीडियोज में थोड़ी प्रॉब्लम हो सकती है. नाउ लेट्स गो टू द आंसर ऑफ दिस. इसका आंसर है, कंपाउंड ए इज यूज्ड इन फायर एक्सटिंग्विशर एंड एज एंटांट एसिड. जो कंपाउंड ए है वो यूज किया जाता है फायर एक्सटिंग्विशर की तरह. यू ऑल नो व्हाट इज फायर एक्सटिंग्विशर. And it is also used as an antacid. So the compound is baking soda. Just imagine that jump compound है, वो है baking soda. The formula of baking soda is NaHCO3. ये जो formula है ये आप अपने first answer में भी लिख सकते हैं, NaHCO3 and sodium carbonate. हमने compound ले लिए हैं baking soda and sodium carbonate. These both are used as fire extinguishers. ये जो दो compound है fire extinguisher की तरह काम करते हैं. NaCO3 means baking soda is used as fire extinguisher as it involves CO2. ये fire extinguisher की तरह क्यों use किया जाता है baking soda? Because it react with it has CO2 and it react with H2SO4, also used as an antacid. So ये इसे fire extinguisher की तरह इसे use किया जाता है क्योंकि इसमें CO2 होता है. और क्योंकि इसमें CO2 होता है, जो CO2 जब H2SO4 के साथ react करता है, सो हमें एंटासिड भी मिल जाता है. सो इट इज़ द रीज़न. स्टूडेंट्स, ये बेकिंग सोडा का फॉर्मूला है. आई थॉट बहुत बच्चों ने ये सोच लिया होगा कि मैं यहाँ लिख देंगे द केमिकल फॉर्मूला ऑफ इट इज NaCO3. नो, बेकिंग पाउडर का केमिकल फॉर्मूला नहीं, ये नहीं है. मैं आपको कहती हूँ अगर आप केमिकल इक्वेशन बनाते हैं तो यहाँ आप लिख सकते हैं बेकिंग सोडा का फॉर्मूला NaCO3 बेकिंग सोडा की जगह. ओके, तो यहाँ बेकिंग पाउडर का इसको समझे फॉर योर काइंड इन्फॉर्मेशन. Now baking soda NaCO3, this baking soda is prepared from passing by ammonia. ये आप सिंपल कह सकते हैं, क्वेश्चन बेकिंग सोडा के बारे में आप सबको ज़्यादा बता रहा है.
So this is just NOHCO3 is formed by passing ammonia. Ammonia ka formula hai NH3 and CO2 through the solution of brine. So ye teen cheezon se banta hai. Dekhiye hum iski chemical equation banate hain to hamari banegi NaCl plus H2O. ये NaCl है और ये जो H2O है ये ब्राइन सॉल्यूशन कहलाया जाता है. सो ब्राइन सॉल्यूशन इसमें लिखा है ना थ्रू द सॉल्यूशन ऑफ ब्राइन. सो ब्राइन का सॉल्यूशन लिख लिया हमने NaCl प्लस H2O, फिर हमने एमोनिया लिख लिया NH3 और फिर CO2 प्लस C2O. सो इससे हमें क्या मिलेगा, सोडियम क्लोराइड मिलेगा. जब ये फॉर्म होएगा, जब इस ये सब रिएक्ट करेंगे सोडियम क्लोराइड NH4Cl एंड हमें मिलेगा NaHCO3 सोडियम कार्बोनेट. नो स्टूडेंट्स आई एम रियली सॉरी, यहाँ पे सोडियम कार्बोनेट लिखा हुआ है. इट्स योर बेकिंग सोडा, तब हमें मिलेगा बेकिंग सोडा. ओके, और बेकिंग सोडा को हम सोडियम कार्बोनेट भी कह देते हैं, बट आप बेकिंग सोडा ही याद रखिएगा. दिस बेकिंग सोडा इज सॉल्युबल इन वाटर, ये पानी में डूब जाता है. सो आई होप दिस इज क्लियर टू यू ऑल. नाउ लेट्स मूव टू योर क्वेश्चन नंबर थर्ड. योर क्वेश्चन नंबर थर्ड इज सेइंग एसिटिक एसिड इज अ वीक एसिड. जो एसिटिक एसिड है वो वीक एसिड है क्यों? सो इसमें हमें एसिटिक एसिड के वीक एसिड का रीजन बताना है. एंड यू ऑल्सो हैव टू बी टेल दैट व्हाट इज स्ट्रॉन्ग एसिड. एक दो स्ट्रॉन्ग एसिड भी आप बता दीजिएगा तो आपके जो आंसर है इट विल लुक मोर गुड. सो आई होप यू ऑल नो द योर आंसर. नाउ योर आंसर इज इट इज वीक एसिड. जो एसिटिक एसिड है वो एसिटिक एसिड है वो वीक एसिड है बिकॉज इट डज नॉट आयोनाइज कम्प्लीटली और आयोनाइज पार्शली इन वाटर. क्योंकि ये जो एसिटिक एसिड है ये या तो वाटर में आयोनाइज होता ही नहीं है या सिर्फ आधा ही आयोनाइज होता है, कम्प्लीटली नहीं होता या पार्शली होता है. इट गिव ओनली अ स्मॉल अमाउंट ऑफ एच प्लस आयन एज कम्पेयर टू स्ट्रॉन्ग एसिड. अगर हम इसको वाटर में आयोनाइज करते हैं तो हमें बहुत कम छोटी अमाउंट के एच प्लस आयन के मॉलिक्यूल्स मिलते हैं. अगर हम स्ट्रॉन्ग एसिड से कंपेयर करें, लाइक स्ट्रॉन्ग एसिड के एग्जाम्पल का था मैंने देख लो तो मैंने दे दिए हाइड्रोक्लोरिक एसिड, सल्फ्यूरिक एसिड, इनसे अगर कंपेयर करें, क्योंकि अगर ये डिसॉल्व होते हैं, ये आयोनाइज होते हैं वाटर में तो हमें ज़्यादा H प्लस आयन के मॉलिक्यूल्स मिलते हैं. नाउ एक एग्जाम्पल केमिकल इक्वेशन बना लेते हैं. CH3COOH ये केमिकल फॉर्मूला होता है एसिटिक एसिड का. CH3COOH प्लस H2O, जब ये H2O के साथ रिएक्ट करेगा सो इट गिव ओनली अ स्मॉल अमाउंट ऑफ H प्लस आयन. हमें बहुत कम अमाउंट के H प्लस आयन मिलेंगे. बट अगर हम इसके एसिटिक एसिड CH3COOH की जगह सल्फ्यूरिक एसिड रखते हैं तो वी गेट अ लार्ज अमाउंट ऑफ H प्लस आयन मॉलिक्यूल्स. ओके, आई होप यू ऑल अंडरस्टैंड दिस. नाउ योर क्वेश्चन फोर कम्स. HCl react with ब्लीचिंग पाउडर. ये जो HCl है हाइड्रोक्लोरिक एसिड, ये जो है ये रिएक्ट करता है ब्लीचिंग पाउडर के साथ, जिंक ग्रैनुलेट्स के साथ और बेकिंग सोडा के साथ. सो हम ये रिएक्ट कर रहा है इन सब के साथ तो हमें इन तीनों के साथ इसकी इक्वेशन बनानी है कि ये हमें क्या देगा रिएक्ट करके और कैसे देगा. सो हमें इसकी इक्वेशन बनानी है. सो लेट्स मेक दिस इक्वेशन. आई होप यू ऑल डन इट. योर आंसर इज व्हेन HCl रिएक्ट विद ब्लीचिंग पाउडर. पहले हम ब्लीचिंग पाउडर के साथ इसकी इक्वेशन बना लेते हैं. सो HCl ब्लीचिंग पाउडर के साथ रिएक्ट करता है. जस्ट रिमेंबर दैट दिस इज योर ब्लीचिंग पाउडर फॉर्मूला. ये आप याद रखिएगा ब्लीचिंग पाउडर का फॉर्मूला क्या होता है, CaOCl2 प्लस HCl. तो जब ये HCl के साथ हाइड्रोक्लोरिन एसिड के साथ रिएक्ट करेगा व्हाट वी विल गेट CaCl2 प्लस H2O प्लस Cl2. हमें ये चीज़ मिलेगी. अब इसको बैलेंस कर लेते हैं. हम अगर बैलेंस करेंगे तो यहाँ पे H के एक मॉलिक्यूल है, यहाँ पे H के दो मॉलिक्यूल हैं, तो यहाँ पे दो लगा देंगे, यहाँ पे दो हो जाएंगे. सो ये बैलेंस हो गई है आपकी इक्वेशन. सो हमें क्या मिलेगा, जब जो HCl है वो ब्लीचिंग पाउडर के साथ रिएक्ट करेगा वी गेट कैल्शियम क्लोराइड वाटर एंड क्लोरीन क्लोरीन गैस. सो नाउ तो नाउ कैल्शियम क्लोराइड का फॉर्मूला हमें पता लगा लिया, CaCl2 हो गया कैल्शियम, आई मीन CaOCl2, यहाँ मैंने ओ लगाना भूल गया, प्लीज डोंट माइंड. CaOCl2 कैल्शियम क्लोराइड का फॉर्मूला हो गया. वी गेट वाटर H2 एंड वी गेट क्लोरीन गैस Cl2. सो आई होप ये आपको समझ आ गया जब ये ब्लीचिंग पाउडर के साथ रिएक्ट करेगा सो हमें क्या मिलेगा और इक्वेशन कैसे बनेगी. नाउ आंसर यही आंसर चल रहा है. अगर HCl को हम रिएक्ट कराते हैं जिंक ग्रैनुल के साथ, जब HCl जिंक ग्रैनुल के साथ रिएक्ट करेगा हमारी इक्वेशन बनेगी. ये जिंक का फॉर्मूला होता है Zn प्लस HCl.
So Jn plus HCl will give us zinc chloride plus H2. जिंक क्लोराइड प्लस एच टू हमें मिलेगा। अब इसको बैलेंस कर देते हैं, तो बैलेंस करके आपका ये इक्वेशन आ जाएगा। नाउ अगर हम लिखें कि हमें क्या क्या मिला है, तो हम लिखेंगे वी गेट जिंक क्लोराइड प्लस हाइड्रोजन गैस, एच टू हाइड्रोजन गैस का फॉर्मूला होता है। नाउ यही आंसर है, जब एच सी एल रिएक्ट करेगा बेकिंग सोडा के साथ, एज यू ऑल नो मैंने आप सबको बेकिंग सोडा का फॉर्मूला बता रखा है। बेकिंग सोडा का फॉर्मूला होता है NaHCO3 प्लस HCl। सो हमें यानी इक्वेशन में हम क्या लिखेंगे, NaCl प्लस H2O प्लस CO2 हमें ये मिलेगा। अब हम एक बार इसको इक्वेशन में केमिकल फॉर्मूलेज में लिख देते हैं। वी गेट सोडियम क्लोराइड, वी गेट वाटर एंड वी गेट CO2। सो सोडियम क्लोराइड का फॉर्मूला आप सबको पता ही होना चाहिए, NaCl, एंड वी गेट वाटर एंड वी गेट CO2। सो आई होप आप सबको इतना समझ आया होगा। नाउ लेट्स मूव टू योर क्वेश्चन नंबर 5। सो क्वेश्चन नंबर 5 बताने से पहले मैं आप सबको कहना चाहूंगी, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो सो प्लीज डोंट फॉरगेट टू लाइक एंड सब्सक्राइब। नाउ योर क्वेश्चन 5 इज सेइंग दैट व्हाट डू यू अंडरस्टैंड बाय क्रिस्टलाइजेशन ऑफ वाटर। ये जो क्रिस्टलाइजेशन ऑफ वाटर होता है, इससे आप क्या समझते हैं? सो इसको स्टार्ट करते हैं, इस क्वेश्चन के आंसर को। ओके, लेट्स गेट स्टार्टेड। सो हम आंसर देखते हैं, बट स्टूडेंट्स उस चीज़ से पहले मैं आप सबको एक चीज़ बताना चाहूँगी। ये जो क्वेश्चन नंबर 4 था, इसका आंसर आपका मेरे जैसा ही होना चाहिए, बिल्कुल सेम, ये आपका चेंज नहीं होना चाहिए। सो इसका आंसर देखते हैं अब। आंसर वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन, और हम कह सकते हैं क्रिस्टलाइजेशन ऑफ वाटर इज दैट द वाटर मॉलिक्यूल्स विच फॉर्म द स्ट्रक्चर ऑफ सॉल्ट इज नोन एज वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन। तो ये मैंने जो स्लाइड पे लिखा था अब आपको वो बताया है। अब अगर मैं इसको आपको अच्छे से बताऊँ तो मैं क्या कहूँगी, दैट वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन, जो वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन है वो क्या है, वो ये है कि जो वाटर मॉलिक्यूल्स हैं वे फॉर्म करते हैं स्ट्रक्चर को सॉल्ट का। तो जितने वाटर मॉलिक्यूल्स एक सॉल्ट पे प्रेजेंट हैं उनको हम वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन मॉलिक्यूल्स या वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन कहते हैं। सो लाइक यहाँ पे स्टूडेंट्स टी लिखना रह गया है, डोंट माइंड। नंबर ऑफ वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन इज फिक्स्ड इन साल्ट, नंबर ऑफ वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन जो होता है वो सॉल्ट में फिक्स होता है। एक एग्जांपल लेते हैं, CuSO4.5H2O। सो ये ब्लू विट्रॉयल का फॉर्मूला होता है, याद रखिएगा CuSO4.5H2O ब्लू विट्रॉल। जो ब्लू विट्रॉल है ये कंटेन करता है 5 मॉलिक्यूल्स ऑफ H2O, H2O के 5 मॉलिक्यूल्स ये कंटेन करता है वाटर के। सो इसका मतलब है इसके पास 5 वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन है। सो कोई भी सॉल्ट जितने वाटर के मॉलिक्यूल्स कंटेन करेगा उतने ही वो वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन के मॉलिक्यूल्स कंटेन करेगा। आई होप इट इज क्लियर टू यू ऑल। नाउ वन इम्पॉर्टेंट थिंग आई वॉन्ट टू से यू, ये आपका कंप्लीट हो चुका है। डू नॉट फॉरगेट टू लाइक द वीडियो एंड सब्सक्राइब द चैनल। यू कैन गेट ऑल वीडियोज ऑफ क्लास 11 केमिस्ट्री इन क्लास 11 केमिस्ट्री प्लेलिस्ट ऑन माई सुपर एजुकेशन सिटी चैनल। यू कैन ऑल्सो सी अदर प्लेलिस्ट लाइक मोटिवेशनल वीडियो एंड अदर्स, एंड डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब दिस चैनल एंड ऑल्सो माई अदर टू चैनल्स इफ़ यू वॉन्ट देम। लाइक लैपटॉप सिटी एक मेरा चैनल है, उसमें मैं आप सबको लैपटॉप सिखाती हूँ, और एक फ्री एजुकेशन सिटी है, ये जो फ्री एजुकेशन सिटी चैनल है फर्स्ट क्लास और सेकेंड क्लास इन बच्चों के लिए। अगर आपका कोई भाई बहन है तो आप उसको ये ज़रूर दिखाएं। आई होप इट्स क्लियर टू यू ऑल। बाय बाय। यू कैन ऑल्सो फॉलो मी ऑन टेलीग्राम, माई टेलीग्राम चैनल नेम इज सुपर एजुकेशन सिटी। बाय बाय स्टूडेंट्स।